21-year-old Arun Mali died outside the Chandwad Trauma Center due to lack of oxygen. This incident happened within 15 minutes of Mali arriving at the hospital for treatment. 2 दिन पहले जो चांदोड़ के बारे में एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें कहा गया था कि डॉक्टरों की लापरवाही की वजह से एक पेशेंट की स्टेयरकेस पे जान चली गई। उस बारे में मैं खुलासा देना चाहता हूँ। 20 तारीख को दोपहर 3 के दरमियान ये घटना घटी हुई है। 20 तारीख को जो घटना घटी उसका सीसीटीवी में मैंने पूरा मुआयना किया है। सीसीटीवी से जो बातें सारी साफ हुई है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। उस दिन अरुण उत्तम माली उम्र 30 साल खड़ंगवाड़ी वड्डेर भैरव के पास में ये वहां से 2:51 पे अपने सरकारी अस्पताल में आया। अपनी गाड़ी से वो 2:53 पे वो उतरा और अस्पताल में दाखिल हुआ। उसके तुरंत 2 या 3 मिनट में ही डॉक्टर सोनो ने जो उस दिन ड्यूटी पे थे उन्होंने पेशेंट आने के 2 या 3 मिनट बाद ही मतलब 2:55 पे उसको देखा। उसको छोटे पल्स ऑक्सीमीटर पे उन्होंने उसको चेक करने की कोशिश की पर वो शायद उसका सैचुरेशन काफी कम होने की वजह से वो नहीं लग रहा था। तो उन्होंने बड़े मॉनिटर पर उसको चेक किया तो उसका सैचुरेशन 32 से 35 के बीच में दिखा रहा था। ये देख के वो एकदम शॉक हो गए। उन्होंने फिर तुरंत मुझे फोन किया कि सर हमारे पास कुछ बेड एक भी वैकेंट नहीं है और ऐसे ऐसे बहुत सीरियस पेशेंट आए, मैं क्या करूं। मैंने उनको तुरंत कहा कि जो पेशेंट स्टेबल है उसको थोड़ा साइड में कीजिए, उसका ऑक्सीजन बेड तुरंत फिलहाल के लिए इस मरीज को दीजिए, इसको ऑक्सीजन चालू कीजिए और उसको आगे की ट्रीटमेंट दीजिए। फिर सर ने फोन रख के उस पेशेंट के लिए सर बेड करने 3 बजे उसको बेड करने के लिए ऊपर गए और 5 मिनट के अंदर 3:05 पे ये पेशेंट कोलैप्स हो गया। तुरंत उसको 3:08 पे स्ट्रेचर पे डाल के हॉस्पिटल में उसको ऊपर ले गए पर 3:11 के देखा तो पेशेंट डेड हो चुका था। According to the doctors, Mali had come to the trauma center with a very low saturation level. He was COVID positive. He had earlier visited other hospitals in Nashik but was turned away as none of the hospitals wanted to admit him in this critical stage. पेशेंट सीरियस ये सेकंड वेव में क्या हो रहा है कि पेशेंट सीरियस होने के बाद ही इधर आ रही है। 32 सैचुरेशन का पेशेंट मेरे पास आता है, फिर भी लोग मुझसे उम्मीद करते हैं, मेरे डॉक्टर से उम्मीद करते हैं कि कोई चमत्कार करे और उस पेशेंट को बचाए। हमारे पास 5 से 7 मिनट में ये पूरी घटना 5 से 10 मिनट में हुई है। हमारे पास इतना समय भी नहीं था, जबकि पेशेंट वहां 2-3 घंटे फिर और हॉस्पिटल में बैठा। तो आप ये कैसे बोल सकते हैं कि हाँ ये हमारी लापरवाही है। This incident does not only show the sorry state of affairs in Nashik district but also the lack of empathy towards the patients. Mali lost his life on the steps of the trauma center waiting for the treatment. His relatives now demand justice. दम रोखला होता आणि गेलो दवाखान्यात घेऊन पण तिथे ऍडमिटच नाही केलं, म्हणजे बेड शिल्लक नाही. कुठे तिथे सिव्हिलला का? हा